जिसने भी अर्थक्वेक बेड का आविष्कार किया वह एक जीनियस था। यह एक रेगुलर बेड की तरह ही दिखता है, लेकिन जब कोई बिग अर्थक्वेक आता है तो कंपन बेड के हाइपरटेंशन सेंसर द्वारा पकड़ लिया जाएगा और सोता हुआ व्यक्ति उस बेड के अंदर घुस जाता है। इस बेड की खासियत ये है कि उसके अंदर वो सारी चीज मौजूद है जो आपकी जान बचाने के लिए काफी है, जैसे कि खाना पानी, मेडिकल सप्लाई और फायर फाइटिंग रखने की भी जगह है। और मलबे में से निकाले जाने तक वो व्यक्ति आराम से बेड के अंदर ही कैद रह सकता है। ऐसी ही वीडियो देखने के लिए हमें फॉलो कर लो।